लियो भाई साहब आ चुके हैं, पटाखे फोड़ते हैं। ये छुटकू भी आ गया गाइस। पापा चरखी जला रहे हैं। गाइस पापा ने चरखी जला दी, वो भी दो एक साथ। तो गाइस ये लड़ी फोड़ते हैं, ये तो बहुत बड़ी है। आग लगाए थे। आग ही लगती है, पानी थोड़ी डालेगा इसमें। हट बेवकूफ, तू ही बचा के भाग ले लियो। मचा दे तबाही, हम दोनों ने मिलके भाई। अब स्काई शॉट लगाना। हाँ क्या जल्दी देखो देख। हाँ हाँ दिखाई दे रहा है मुझे भी। ये गया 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 गया। अरे